दोस्तों, जनसरोकार मंच के लिए कविताएं आज आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रही हूँ। देवेंद्र जोशी जी से पुराना परिचय है जनसरोकार मंच के लिए, पहले भी एक दो लाइन किए हैं। इस बार उनका आग्रह था कि कविताएं इस मंच के लिए मैं को सुनाऊं, तो बहुत आभार करते हुए जन सरोकार मंच और देवेंद्र जोशी जी का धन्यवाद। कुछ कविताएं आप सुनाते हो, कविता है उदास वक्त पर, ये शीर्षक है कविता का। और इस कविता को पढ़ने के पीछे कारण ये है कि ये एक लंबी सी कविता है जिसे मैं मंचों पर कम पढ़ पाती हूँ, और प्रिंट मीडिया में भी इसे मैंने बहुत कम जगह ही दिया है। और ये कविता हालांकि बहुत पसंद की जाती है, तो इसलिए यहाँ इस मंच से पहले मैं इस कविता का पाठ करना चाहूंगी। उदास होना अपने वक्त की तलखियों पर, कांपती सी प्रार्थनाओं में उसने मांगी, कांपती सी प्रार्थनाओं में उसने मांगी थोड़ी सी उदासी, थोड़ा सा सब्र और ढेर सारा साहस। अपने अंदर की आग को बचाए रखने के लिए जरूरी है अपने वक्त की तलखियों पर उदास होना। अपने अंदर की आग को बचाए रखने के लिए जरूरी है अपने वक्त की तलखियों पर उदास होना, उन लोगों के लिए उदास होना जो बरसों से खुश नहीं हो पाए, उनके लिए उदास होना जिन्होंने हमारी जरूरतों की लड़ाई में खो दी अपने जीवन की सारी खुशियां, जिन्होंने गुजार दिए बीहड़ों में जीवन के जाने कितने वसंत, जिन्होंने नहीं देखे अपने दूध मुहे बच्चों के चेहरे, नहीं सुनी उनकी किलकारियां, वे बस सुनते रहे हमारी चीखें, हमारा आर्तनाद और हमारा विलाप। उन्होंने नहीं थामी अपनी स्कूल जाते बच्चे की उंगलियां, उन्होंने थामे हमारी शिकायतों के पुलिंदे, हमारी अर्जियां, किसी शाम घर में चाय की गर्म चुस्की के साथ वे नहीं पूछ पाए अपनों का हाल चाल, वे बस पूछते रहे सचिवालय दफ्तर थानों में हमारी रपट के जवाब। कभी चांदनी अमावस या किसी भी पूरी रात वे नहीं थाम सके अपनी प्रिया के प्रेम का ज्वार, उन्होंने थामे रखी हमारी मशालें, हमारे नारे और हमारी बुलंद आवाज। वे ऋतुओं के बदलने पर भी नहीं बदले, वे ऋतुओं के बदलने पर भी नहीं बदले, टिके रहे संसार के हार या हिमालय के पहाड़ों की तरह। हर ऋतु में उन्होंने सुने एक ही राग, एक ही नाद, वे सुनते रहे सभ्यता के शोक गीत, उबलता रहा उनका लहू, फैलते रहे वे चांद और सूरज की किरणों की तरह, और पसरते रहे हमारे दप्त दिलों पर अंधेरे दिनों और दुलकती रातों पर, और भुला दिए गए अपने ही वक्त की किसी गैर जरूरी कविता की तरह, और भुला दिए गए अपने ही वक्त की किसी गैर जरूरी कविता की तरह, वे सिमट गए घर चौपाल के किस्सों तक, नहीं लगे उनके नाम के शिलालेख, नहीं पुकारा गया उन्हें उनके बाद, सहा दिया उन्हें और उनकी सोच को किसी नाजायज बच्चे की तरह, बिसार दिया गया उन्हें और उनकी सोच को किसी नाजायज बच्चे की तरह, बंद कर लिए हमने स्मृतियों के द्वार, जरूरी है थोड़ी सी उदासी के खोल सके जिन
बंद स्मृतियों के द्वार, जरूरी है थोड़ी सी उदासी के बचाई जा सके अपने अंदर की आग, जरूरी है थोड़ा सा सब्र हमारे आस पास घटित होती हर गलत बात पर जताई गई असहमति, प्रतिरोध और भरपूर लड़ी गई लड़ाई के बावजूद हारे थके और चूक से जाने का दंश बर्दाश्त करने के लिए। जरूरी है थोड़ा सा सब्र हमारे आस पास घटित होती हर गलत बात पर जताई गई असहमति, प्रतिरोध और भरपूर लड़ी गई लड़ाई के बावजूद हारे थके चूक से जाने का दंश बर्दाश्त करने के लिए। और बहुत जरूरी है ढेर सारा साहस तब जब हम हो नजरबंद या हमें रखा गया हो युद्ध बंदी की तरह आकाओं के रहम पर। बहुत जरूरी है थोड़ा साहस कि कर सके जय घोष, फाड़ सके अपना गला और चिल्ला सके इतनी जोर से कि फटने लगे धरती का सीना और तड़क उठे हमारे दुश्मनों के माथे की नसें। कि कोई बवंडर कोई सुनामी तहस नहस कर दे उनका सारा के सामने है आग का दरिया और हमारा अगला कदम हमें धू धू कर चला देगा, फिर भी उस आग की छाती पर पैर रखकर समंदर सा उतर जाने का साहस बहुत जरूरी है। जरूरी है बर्बर और विभत्स समय में फूका जाए शंखनाद, गाए जाए मानवता के गीत और लड़ी जाए समानता और नैतिकता की लड़ाई। तभी बचे रह सकते हैं हम सब और हमारे सपने। हम सब के बचे रहने के लिए बहुत जरूरी है थोड़ा सा सब्र और ढेर सारा साहस। तो ये एक कविता थी और इस कविता के बाद एक और कविता है जो स्त्री मन की कविता है, एक बहुत छोटी सी कविता है, मौन। तुमने जब से मेरा बोलना बंद किया है, तुमने जब से मेरा बोलना बंद किया है, देखो मेरा मौन कितना चीखने लगा है, गूंजने लगी है और आहत हो रहा है तुम्हारा दर्द। बूंदे लगी है मेरी असहमतियां और आहत होने लगा है तुम्हारा दर्द। एक और कविता है, स्त्री स्मिता का आका होना। वे नहीं भूल पाते अपना आका होना, वे नहीं भूल पाते अपना आका होना, हालांकि वे बेहद शालीन बुद्धिजीवी लोग हैं, हालांकि वे बेहद शालीन बुद्धिजीवी लोग हैं, स्त्री स्मिता के घोर पक्षधर लोग हैं, वे लोग जो औरतों को नई दिशा और दशा देना चाहते हैं, वे लोग जो सदियों की परंपरा को अब बदल देना चाहते हैं, वे लोग जो द्रवित होते रहे हैं वर्षों से हमारी दबी कुचली हैसियत पर, वे लोग जिन्होंने खपा दिए जिंदगी के बरसों बरस हमारे विमर्श पर, वे लोग जो एकदम से हमारे शुभेच्छु और सगे हो जाना चाहते हैं, वे लोग जो हमारे व्यक्तित्व को गीली मिट्टी सा गूं देना चाहते हैं, वे लोग जिन्होंने बनाए हैं अलग अलग खांचे कि हमें नए नए रूप में सिरज सके,
वे लोग जिन्होंने बनाए हैं अलग अलग खांचे कि हमें नए नए रूप में रच सके, वे लोग जो हमें बताएंगे कि हम नाप सकते हैं आसमान, वे लोग जो हमें पतंग की शक्ल में देंगे खुला आसमान, जो हमें बचाएंगे किसी भी घात से, जो हमें सिखाएंगे रेस में जीतने के हुनर, पर तभी जब हम में से कोई भी स्त्री पर तभी जब हम में से कोई भी स्त्री गूंधे जाने के बावजूद नहीं ढल पाती उनके सांचे में, या फिर आसमान में अचानक बदल देती है अपने उड़ान की दिशा, या फिर आसमान में अचानक बदल देती है अपनी उड़ान की दिशा, ये लोग वही लोग हैं जो सबसे ज्यादा तिलमिलाते हैं, बौखलाते हैं और त्योरिया चढ़ाते हैं। ये वही लोग हैं जो सबसे ज्यादा तिलमिलाते हैं, बौखलाते हैं और त्योरिया चढ़ाते हैं, जो जारी करते हैं कोई नया फतवा या फरमान। ये वही लोग हैं जो बरसों से हमारी आजादी के नाम पर कर रहे हैं अपनी अलग अलग सियासत। ये वही लोग हैं जो कभी नहीं भूलते अपना आका होना। तो ये एक कविता थी। इसके बाद मैं एक और कविता सुनाती हूँ। दुख में हंसती हुई औरत। अपने दुखों पर हंसती हुई औरत तीर की तरह आ चुकती है देवताओं के भाल पर और इंसानों के कपाल पर। अपने दुखों पर हंसती हुई औरत तीर की तरह आ चुकती है देवताओं के भाल पर और इंसानों के कपाल पर। औरतों को सिखाए जाते हैं संस्कार, औरतों को सिखाए जाते हैं संस्कार दुख में रोने के। उनके रोने से ही समृद्ध होती हैं सभ्यताएं। दुख में रोती स्त्री दुलराई जाती है, चुप कराई जाती है। रोती हुई औरत का दुख निभाने आते हैं देव और दुनिया के सारे भले लोग। पर दुख में हंसती हुई औरत पैदा करती है बड़ा बवाल, पर दुख में हंसती हुई औरत पैदा करती है बड़ा बवाल। दुख में हंसती हुई औरत की हंसी होती है जैसे कोई बवंडर या कोई चक्रवात। खंडित होती है आस्थाएं, भग्न होता है दर्प जब उनकी दुदुम्बी सी हंसी, जब उनकी दुदुम्बी सी हंसी आ गिरती है किसी गाज सी उन सभी कंधों पर, जो चाहे अनचाहे उनके दुख के कारक थे। दुख में हुई औरत काली सी बेहस्ती है, दुख में हंसती हुई औरत काली सी बेहस्ती है और धर देती है पांव रिवाजों की छाती पर। दुख में हंसती हुई औरत काली सी बेहस्ती है और धर देती है पांव रिवाजों की छाती पर। ये एक कविता थी। एक बहुत छोटी सी कविता है कि शीर्षक ही है कविता, स्वर्ण दलित फासिस्ट वाम हुए बिना। स्वर्ण दलित फासिस्ट वाम हुए बिना क्या नहीं लिखी जा सकती कोई भी सच्ची कविता। तो ये थी कुछ कविताएं जो जन सरोकार मंच के लिए मैंने पढ़ी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। आप सभी का शुक्रिया।